अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सहावत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज टीवी आया मेरे को। मसला इन वह आ गया वे कि आवाज़ नहीं दे रहा है। यही दोस्तों फॉल्ट आ रहा वे, बिल्कुल आवाज़ नहीं दे रहा है। मैं टीवी में पावर दे दी हुई है, डिस्प्ले अगे आ जाता है तो फिर आवाज़ भी चेक करने दोस्तों डिस्प्ले आ गया अगे, पर आवाज़ नहीं आ रही है। आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही, बस इसनों यही फॉल्ट आ रहा वे कि आवाज़ नहीं टीवी दे रहा। इन्हूं खोलने तो चेक करने कि सप्लाई का मसला आ रहा है कि आईसी वगैरह इस तरह खराब है। इन मैं खोलना वा तो फिर चेक करना वा कि किहड़े सैक्शन का मसला आया वे, किहड़ा फॉल्ट सानू दे रहा वे। क्योंकि जी आवाज़ नहीं आ रही है कि स्पीकर भी खराब हो सकते हैं, पर असी इन्हूं हुण खोलां तो फिर ही चेक करा। इन मैं जल्दी जल्दी खोल लवां। दोस्तों मैं टीवी खोलिया है तो मैं हुण टीवी ऑन भी किया होया वे, अगे टीवी ऑन है पर आवाज़ नहीं आ रही है। तो सब तो पहला दोस्तों इसका आईसी लग्या होया वे, तो जड़ा समझो खराब भी हो सकता, नहीं भी खराब हो सकता। पर हम असीं चेक करने सब तो पहले सप्लाई आंदी कि सप्लाई कितनी आ रही है। दोस्तों मैं मीटर नूं 200 ते कर दिता है, DC 200 दे। मैं सब तो पहला ग्राउंड पॉइंट ला लवां। दोस्तों मेरा ग्राउंड पॉइंट है। दोस्तों मैं ग्राउंड पॉइंट ला लिया है। हुण सब तो पहला मैं सप्लाई चेक कर लेना वा कि सप्लाई कितनी आ रही है। सप्लाई दोस्तों सब तो पहले 110 वोल्ट सप्लाई चेक कर ली है, ठीक है। 110 वोल्ट सप्लाई आ रही है, बिल्कुल ठीक है। उस तो बाद वर्टिकल सप्लाई भी ठीक है बिल्कुल। उस तो बाद सिस्टम में सप्लाई भी ठीक है। उस तो बाद सोने सप्लाई नहीं है, सोने सप्लाई बिल्कुल ज़ीरो है। सोने वाली सप्लाई आ ही नहीं रही है, यानी ऐसी का ही फॉल्ट है। दोस्तों अगे रजिस्टेंस लग के अगे आई है, पर साड़ी सप्लाई बिल्कुल ज़ीरो आ रही है। सप्लाई अगे बिल्कुल नहीं है। दोस्तों थोड़ा पॉइंट सी साउंड आई सी का सप्लाई बिल्कुल नहीं है। चेक करने कोई शायद हीट वगैरह तो नहीं हो रही है, जी सप्लाई नहीं आ रही। कोई हीट वगैरह चेक कर लेने हैं। फिलहाल दोस्तों हीट वगैरह हीट सिंक चेक करने आईसी था। हीट सिंक दोस्तों बिल्कुल ठंडा है, कोई गर्म नहीं हो रहा। हीट सिंक बिल्कुल ठंडा हीट सिंक है। उस तो बाद दोस्तों जी रजिस्टेंस लगी है, ये बिल्कुल दोस्तों ठंडी है, कोई गर्म नहीं, कोई ख़राब नहीं है मेरा ख्याल है। उस तो बाद डायोड भी चेक कर लेने हैं। दोस्तों इसका डायोड है। हूँ चेक करने कि किस तरह पता लगे कि साड़ा आईसी ठीक है खराब है, क्योंकि सप्लाई मेरा ख्याल है कि जा ही नहीं रही है। साढ़े पिछों कोयल विच सप्लाई नहीं बन रही मेरा ख्याल है। पर असी हूँ चेक करने कि मसला है, क्यों आवाज़ नहीं आ रही है। दोस्तों डायोड चेक कर लीए। फिर दोस्तों डायोड ने 0 रीडिंग शो नहीं की है, मैं डायोड से कर दिता है। दोबारा रीडिंग चेक करने कि डायोड ठीक है ख़राब है। फिलहाल दोस्तों रीडिंग ठीक नहीं आ रही है, फिलहाल ठीक नहीं रीडिंग आ रही। दोस्तों मेरा ख्याल है डायोड ठीक है। दोस्तों डायोड फिर रीडिंग ठीक नहीं आ रही है। मेरे ख्याल कि पॉइंट ठीक नहीं लग रहा, दोबारा चेक करने। ठीक है दोस्तों डायोड बिल्कुल ठीक है। डायोड रीडिंग बिल्कुल ठीक दे दी है, डायोड बिल्कुल ठीक है। डायोड का फॉल्ट नहीं है, यानी पीछे स्क्वायर का ही मसला होना में, क्योंकि डायोड भी ठीक निकल आया। डायोड बिल्कुल ठीक है। हूँ सान चेक करना में कि किस तरह करके आईसी चेक किया जाए कि साड़ा आईसी ठीक है ख़राब है, क्योंकि बकाया डायोड वगैरह इस वेख लिया, डायोड भी ठीक है, रजिस्टेंस भी ठीक होनी है। हम सिर्फ आईसी नू चेक करना में कि आईसी नू असी कहीं चेक करें कि आईसी साड़ा ठीक है कि ख़राब है। क्योंकि हूँ मैं एक जंपर लाना वा, सिर्फ आईसी चेक करने वास्ते जंपर है, वैसे नहीं है। सिर्फ मैं आईसी चेक करना में कि साड़ा अगला सिस्टम काम कर रहा कि नहीं कर रहा। तो मैं एक जंपर लाया,
दोस्तों रजिस्टेंस कोल दोस्तों साड़ी सप्लाई आ रही इत्थे दोस्तों मैं जंपर इत्थे कर दिया यानी जो साड़ा कोयल लग्या होया सी इस कोयल तो दोस्तों किया क्योंकि साड़ी वर्टिकल सप्लाई इत्थों दोस्तों साड़ी आउटपुट होकर इस कोयल च आ रही सी आउटपुट रजिस्टेंस के अगे मैं दोस्तों जंपर किया तो हम चेक करने कि साड़ा IC ठीक है ख़राब है। दोस्तों मैं पावर दे दी है, पता लग जाए आवाज़ दोस्तों आवाज़ आई है यानी साड़ा IC ठीक है। दोस्तों आवाज़ आई है यानी कि साड़ा IC बिल्कुल ठीक है, सानू पता लग गया IC बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक है, फॉल्ट तो पिछे ही है क्योंकि साड़ी सप्लाई इत्थों अगे नहीं आ रही है, जिहदी वजह तो आवाज़ नहीं आ रही है। साढ़े जो स्पीकर काम नहीं कर रहे है क्योंकि सानू कन्फर्म हो गया भी IC भी ठीक है, स्पीकर भी ठीक है, सिर्फ साड़ी सप्लाई इत्थों अगे इत्थों सप्लाई नहीं साड़ी बन रही है, जिहड़ा साड़ा ऐसी साउंड IC चल नहीं रहा है। सब तो पहले सप्लाई चेक करने क्योंकि साड़ा डायोड भी ठीक है और साड़ा दोस्तों फॉल्ट रह गया कि साड़ा इस ट्रांसफार्मर के फॉल्ट रह गया क्योंकि मैं हुण जरा पासा पटाना वा चेक करने ट्रांसफार्मर को ही क्योंकि साड़ा ट्रांसफार्मर ही है जिहड़ा साड़ी ट्रांसफार्मर कोयल लगी हुई है साड़ी सप्लाई नहीं बना रही है क्योंकि जिहड़ा फॉल्ट आ रहा है मैं जरा ट्रांसफार्मर चेक कर लेना वा। ट्रांसफार्मर है साढ़े 12 वोल्ट सप्लाई देने जिहड़ा तो साढ़ा सिस्टम IC जिहड़ा साढ़ा साउंड IC नूं चलाना है दोस्तों यह साढ़े पॉइंट ने दो दोस्तों पॉइंट चेक कर लेने कि पॉइंट नहीं डैमेज है। दोस्तों पॉइंट साड़ा ठीक है बिल्कुल ठीक है, काफ़ी पकड़ च पॉइंट है। अगला पॉइंट चेक कर लेने दोस्तों लो जी दोस्तों साड़ा पॉइंट ख़राब निकल आया दोस्तों दोस्तों पॉइंट साढ़े ख़राब निकल आया जिहदी वजह दोस्तों साड़ी सप्लाई नहीं सी बन रही। दोस्तों नज़र आ रहा होना है पॉइंट दोस्तों साड़ा ख़राब होया जिहदी वजह साड़ा दोस्तों साउंड IC काम नहीं कर रहा है। दोस्तों जंपर करने ग्राउंड पॉइंट नाल ते ग्राउंड पॉइंट जंपर करके फिर सप्लाई चेक करने आवाज़ कि कहंदे ही फॉल्ट सी दोस्तों मैं पावर देने लगा मसूं ते नाल दोस्तों जिहड़ा जंपर होया दोस्तों साड़ा जंपर होया सी इस पॉइंट दोस्तों मैं कनैक्शन किया दोस्तों पॉइंट साड़ा ख़राब होया सी दोस्तों मैं इस पॉइंट जंपर किया दोस्तों साड़ा फिर ग्राउंड पॉइंट आ रहा है मैं जरा पावर देना मसूं मसला निकलता कि नहीं निकलता चेक कर लेने असों। दोस्तों मैं पावर दे दी है चेक करने आवाज़ दोस्तों आवाज़ आ गई है दोस्तों आवाज़ आ गई है दोस्तों आवाज़ आ गई है बिल्कुल ओके हो गया दोस्तों इसका फॉल्ट सॉल्व हो गया। सप्लाई भी चेक कर लेने कितनी सप्लाई आ रही दोस्तों सप्लाई भी चेक कर ली हूँ दोस्तों कितनी सप्लाई आ रही है हूँ क्योंकि तो सप्लाई भी चेक करनी होंगी है कितनी सप्लाई बनी है। वो दोस्तों सप्लाई बिल्कुल ओके है सप्लाई बिल्कुल ठीक बन गई। अच्छा दोस्तों वीडियो अच्छी लगे दोस्तों वीडियो को लाइक कर दियो चैनल के नवे चैनल सबसक्राइब कर लवे मिलने नैक्सट वीडियो में कोई और फाड़ लैके खुदा हाफिज़।